हेलो। आई से डॉक्टर तुषार वर्मा। मैं गर्ग हॉस्पिटल बुलंस में प्रैक्टिस करता हूँ यूपी में। तो आज हम डिस्कस करते हैं कफ के बारे में। पेशेंट ओपीडी में कई बार आते हैं कफ की कंप्लेंट लेके। उनको ड्राई कफ होता है, प्रोडक्टिव कफ होता है। पेशेंट 15-15 दिन 20-20 दिन की कंप्लेंट लेके आते हैं, हमें कफ हो रहा है। कई पेशेंट आते हैं, यंग पेशेंट आते हैं जिनको 5 दिन होते हैं। तो ये कुछ लोग आते हैं जिनको 50-60 साल की एज में भी होता है। तो बेसिकली उनको देखा गया है कि उनको कुछ ना कुछ कॉज रहता है, कोई बीमारी रहती है। जैसे वो लंबे समय तक स्मोकिंग करते हैं, उससे हो सकता है। यंग बच्चे आते हैं, उनको सीजनल डस्ट से होता है। जैसे पोलन हो गया, मोल्ड डस्ट हो गया, माइट डस्ट हो गई। तो उसमें हम लोग को क्या करना है, डॉक्टर्स को दिखाना है। और सिम्टम उसमें आपको देखने मिलते हैं, स्नीजिंग हो रही है और ड्राई माउथ हो रहे हैं आपको। बटरफ्लाई रैसेस देखने को मिलेंगे आपके फेस पे। और इचिंग भी रहेगी आपके पूरी बॉडी पे। तो बहुत सारे लेबोरेटरी डायग्नोसिस भी होते हैं, जैसे लाइक अभी चल रहा है एलर्जी मेनल टेस्ट, जो हमको लगभग 206 टाइप के वो एलर्जी आइडेंटिफाई करता है। जिसमें आपको कोई दवाई से है या किसी भी फूड प्रोडक्ट से है या कुछ भी हो सकता है। तो उसके लिए हमें डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए और डॉक्टर्स की कंसल्ट में रहना चाहिए। और बेसिकली जैसे कफ है, सीओपीडी मैनेजमेंट है, तो फिर हमें रेस्पिरेटरी मेडिसिन डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। उसमें बेहतर जानकारी देते हैं। पता चलता है, चेस्ट एक्सरे करा के देखते हैं वो लोग कि सीओपीडी की हिस्ट्री है। या पेशेंट भी कई बार नहीं ठीक से हिस्ट्री बता पाते अपनी पेशेंट की कि स्मोकर है, नॉन स्मोकर है। या कई बार पेशेंट को अस्थमेटिक होते हैं, वो बाई बर्थ भी हो सकते हैं या बाद में भी उनको अस्थमा क्रिएट मतलब हो जाता है। तो उसमें आपको डॉक्टर से एडवाइस लेके ही काम पूरा करना चाहिए। ट्रीटमेंट में आपको एंटी हिस्टामिन में कि कोई रैशेज हो रही है, कुछ भी हो रही है, तो आपको सिट्रिजिन या लेस्पान वगैरह, प्रोटीन वगैरह, या कोई कफ है तो कफ सिरप वगैरह। या घर में अगर आपको करना है होम रेमेडी, तो आप घर पे भी अपना कर सकते हैं। स्टीम ले लें आप, या कुछ और जैसे कि हल्दी हो गई, लोग शहद ले लेते हैं। या इन सब चीजों से भी आप लोग कर सकते हैं। देखते हैं इन्फेक्शन और लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन भी देखने को मिलता है। अपर में आपको कॉमन कोल्ड जैसे सिम्टम देखेंगे, स्नीजिंग आ रहा है, ड्राई कफ आ रहा है। और लोअर में आपको शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, चेस्ट टाइटनेस, व्हीजिंग और सो ऑन आपको कंप्लेंट दिखाई दे सकती हैं। और आपको लंबे समय से परसिस्टेंट ड्राई कफ है, और आपको थ्रोट इचनेस भी दिखने को मिल सकती है। सर्टेन इन्वायरमेंट भी दिक्कत भी हो सकती है इसमें। पर्टिकुलर सीजन हुआ, जैसे नवंबर दिसंबर हुआ, या आपके मार्च अप्रैल हुआ, नॉर्थ साइड में आपको इतनी सारी प्रॉब्लम होती है। या आपको फीवर दिखता है और स्नीजिंग है, नेजल कंजेशन है, वाटरी आई है। इसमें आपके जो आपके दिक्कत पैदा करते हैं ज्यादातर, वो है डस्ट माइट्स, पोलन्स हो गए। क्लासिकल सीजनल है, घास से हो रहे हैं, फर्टिलाइजर से हो रहे हैं, मोल्ड्स हैं आपके, टाइप ऑफ फंगस। या ये आपको डैम्प में दिखेंगे, या कहीं गंदा पानी लोग वॉशरूम से क्लियर नहीं करते, या गांव में देखने को मिलता है। इन सब चीजों से ये देखने को मिलते हैं। और सर्टेन टाइप ऑफ फूड हो गए, जैसे नट्स हैं, सेल्फ हैं, कैन फूड मिलते हैं। ज्यादातर कैन फूड जितने हम लोग खाते हैं, कैन फूड सब में ये चीजें कॉज करती है इससे। और कुछ दवाइयां होती हैं ब्लड प्रेशर की, जैसे कि रामीप्रिल, कैप्टोप्रिल, एसी इनहिबिटर, जो इसको भी कॉज करने में हेल्पफुल करती हैं। हम डिफरेंशिएट करेंगे एलर्जी कफ और कॉमन कोल्ड की तरफ। ये कंफ्यूज करता है एलर्जी कफ विद कफ cold because that can cause coughing in similar symptom like runny nose, but they are the different keys. एलर्जी में आपको देखने को मिलेगा लाइक पोलन, पेट, डेंडर, डस्ट माइट्स। और कोल्ड में आपको दिखने को मिलेगा वायरल इन्फेक्शन वाले सिम्टम आपको दिखाई देंगे। सोर थ्रोट हो गई, बॉडी एक है, आपको सिर दर्द हो रहा है, आपको गले में दिक्कतें हो रही हैं, आपको जैसे आपकी आंखों से पानी बह रहा है, और आपको स्नीजिंग जैसी कैरेक्टरिस्टिक दिखाई देंगे। तो आपको क्या करना है, आपको किसी भी एलर्जिक स्पेशलिस्ट डॉक्टर से मिलना है। और कई बार देखा गया है कि इसमें आपको एलर्जी से एनाफाइलेक्टिक रिएक्शन तक देखी जा सकती है, जिसमें बहुत ज्यादा आप पेशेंट डिफिकल्टी फील करता है। उसको गले में दर्द होना, पूरे शरीर में इची होना, बेचैनी होना, तो ये सब दिक्कत होती है। फिर आपको अब कई बार आपको सिम्टम दिखते हैं, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, फेस पे आपको दिखता है, थ्रोट में दिखता है, डिजीनेस होती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ होती है, काफी तेज से सांस चलती है। तो ये आपको इमरजेंसी केयर में ले जाने की जरूरत पड़ सकती है। कई बार डायग्नोसिस करने के लिए सर्टेन टाइप की एलर्जी होती है या कोई बीमारी है, तो हम अपने इमरजेंसी में जाके डॉक्टर से कंसल्ट लें।
कि ये एलर्जी की वजह से है या कोई बीमारी है, अस्थमा हो रहा है या कोई इंटेस्टाइनल लंग डिसऑर्डर है या कुछ और सिम्टम सिंपल एलर्जी है, उसके लिए फिर हमें सिंपल स्ट्रेटेजी जो भी डॉक्टर आपको कंसल्ट करें वो लेना है। कई बार आपको स्पायरोमेट्री तक करानी पड़ सकती है ड्यू टू शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ। सांस इतनी ज्यादा फूलती है कि पेशेंट को कदर नौबत आती है कि पेशेंट को आईसीयू में भी एडमिट करना पड़ता है। ट्रीटमेंट वही रहेंगे, आपका नॉर्मल मेडिकेशन है, एंटीहिस्टामिन जैसे लोराटिडिन, सेट्रिजिन, जो आपको रिड्यूस करेगी बॉडी की एलर्जी। पीक कंजेशन है आपको, जो आपके नेजल कॉर्टिकोस्टेरॉइड, ग्लूटिकाजोन, जो आपके इन्फ्लेमेशन को कम करेंगे। और कफ सप्रेसेंट लें आप टेम्पररी यूज के लिए, और इम्यूनोथेरेपी चलाएंगे वो डॉक्टर अपने कंडीशन देखने के बाद। कई बार टैबलेट भी आती है लोजेंसेस चूसने वाली, उसको भी ले सकते हैं आप। और कॉम्बिनेशन ट्रीटमेंट भी दे देंगे, जैसे अब ज्यादा दिक्कत है, नाक में भी प्रॉब्लम हो रही है और सांस में भी प्रॉब्लम हो रही है, तो नेबुलाइजर भी पेशेंट को यूज करने पड़ सकते हैं। और अगर आपको इतनी प्रॉब्लम नहीं है, घर पे ही आपको करना है, होम रेमेडी, थोड़े बहुत सिम्टम आ रहे हैं, तो आपको शहद लेना है, गर्म पानी से भाप लेनी है। अगर किसी घर में ह्यूमिडिफायर हो तो ज्यादा अच्छा है। चाय पी सकते हैं लोग, जिंजर जिंजर यूज कर सकते हैं, गार्गल कर सकते हैं, ये ज्यादा अच्छा है। और हमें इन सब चीजों से मेनली बचाव ही हमारा ज्यादा अच्छा है, इनसे ट्रीटमेंट है। लाइक एलर्जी हो गई, अब जैसे कि आपको क्या करना है, जैसे पोलन आते हैं तो आप मास्क लगा के जाएं, एयर प्यूरिफायर घर पे यूज करें, वैक्यूम करें घर पे, अपनी विंडो क्लीन करें प्रॉपरली। और आपके स्मोकिंग अगर आप करते हैं तो स्मोकिंग ना करें, और स्मोकिंग जो करते हैं उन लोगों से दूर रहें, कपड़े चेंज करें रेगुलरली। और एक चीज हमेशा याद रखनी है कि जो लोग एंटी डिकंजेशन ले रहे हैं, जैसे पर्टिकुलर लाइक नेजल रीजन स्टिमुलेशन, इफ यू हैव फ्रीक्वेंट और सीवियर एलर्जी, सींगे, आपको स्पेशलिस्ट को दिखाना चाहिए, क्योंकि ये घर की दवाइयों से ठीक नहीं होगा। इसमें आपको स्पेशलिस्ट डायग्नोसिस में आपको स्किन टेस्ट कर सकते हैं, जो आपके स्किन पे एक लगा के पूरे मार्कर्स चेक करेंगे कि आपके कहीं कोई पार्ट में एलर्जी तो नहीं है। और आपको मल्टीपल टाइप के ब्लड टेस्ट करेंगे वो लोग, सीबीसी है, एईसी है, टोटल आईजी एंटीबॉडी है, जिसमें आपको एब्सोल्यूट काउंट भी चेक कर सकते हैं, आपके डब्ल्यूबीसी काउंट भी रेज आएंगे, कई बार देखने को मिलता है एलर्जी है तो। ट्रीटमेंट पार्ट में वही मेनली मैडम एंटी हिस्टामिन हो गए, ट्रीटमेंट ले सकते हैं आप एंटी हिस्टामिन और डीकंजेशन का। ठीक है, थैंक यू। ओके सर।